सो व्हाट इज़ अप गाइस, वेलकम बैक। आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे और मैं रिव्यू दूंगा। ये मैं ब्लूटूथ स्पीकर को 6 महीने तक इस्तेमाल किया हूँ, इसका कैसे एक्सपीरियंस रहा सारा कुछ। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी कटर लिया, ये बॉक्स को मैंने काटा। चलो देखते हैं ये बॉक्स के अंदर इसका पैकेज निकला। ये है मीवी रोम 2 ब्लूटूथ स्पीकर। ये बॉक्स को लिया, हम साइड में रखते हैं। ये रहा ब्लीन जो कि हम फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है, इसको साइड में रखते हैं और हम अभी देखते हैं इस ब्लूटूथ स्पीकर के अंदर। ये इसका पैकेजिंग है, अच्छा पैकेजिंग आया है, इसका अच्छा ग्लॉसी प्लास्टिक लुक्स है। पीछे कुछ की फीचर्स पॉइंट्स मेंशन है। और ये रहा ब्रांडिंग मीवी का रोम 2 लिखा है, जिसमें इधर लिखा है पुश द लिमिट्स। तो हम अब देखते हैं एक्चुअल में इसका पुश द लिमिट्स होता है कि नहीं। ये रहा बाकी सारे की फीचर पॉइंट्स, जैसे कि ये वाटर और डस्ट प्रूफ है, 2000 mAh बिग बैटरी है, यही बहुत बड़ी बात है। तो इसको अब हम अनबॉक्स करते हुए, प्लास्टिक को अनरैप करते हुए, वाओ क्या फीलिंग है। तो इसको हटाते हैं। ये रहा ब्लॉक्स, तो अच्छा पैकेजिंग में, मगर देखने वाली बात है कि इसका ब्लूटूथ स्पीकर कैसा है। यूट्यूब में तो बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत पॉजिटिव रिव्यूज़ भी सुने। तो अब ग्राउंड रियलिटी क्या है वो तो चेक करना पड़ेगा मुझे। तो ये रहा उसका सर्विस गारंटी कार्ड या वारंटी कार्ड बोल सकते हैं, साइड में रखते हुए। ये रहा कुछ इसके डॉक्यूमेंट्स एंड पेपर वर्क्स। ये रहा कुछ, चलिए इसको भी हम साइड में रखते हुए। और ये रहा मीवी का रोम 2 ब्लूटूथ स्पीकर। मैंने इसमें ब्लू कलर में मंगाया है, आप तो इसमें ब्लैक या रेड में भी या ग्रीन में भी एक अवेलेबल है ऑप्शन, वो भी आप मंगा सकते हो। मेरे को ब्लू सही लगा तो मैंने ब्लू मंगाया। ये रहा मीवी का ब्रांडिंग, कंफर्टेबल है, बहुत अच्छा है, वन हैंडी है। इसको साइड में रखते हुए बाद देखते बॉक्स कंटेंट क्या और क्या है। ये रहा कुछ केबल्स फंसे हुए हैं अंदर, और इधर मैंने निकाला ये रहा माइक्रो USB केबल और ये ऑक्स केबल, जो कि साउंड डायरेक्टली आप फ़ोन के थ्रू प्ले कर सकते हो। ये रहा कुछ डॉक्यूमेंटेशंस जो इसके रिलेटेड रिगार्ड्स दिए हुए हैं, तो कोई पढ़ता नहीं, चलो इसको साइड में रखते हैं। और ये रहा ब्लूटूथ स्पीकर। अब हम देखते हैं इसकी क्वालिटी, कुछ अच्छा है। इधर पीछा तो प्लास्टिक है, ऊपर साइड इधर रबरिश फिनिश है, और ऊपर का जो है मेटल है, मेटल बॉडी है, और ऊपर भी रबरी क्या इधर है मेटल। साइड भी ये रहा इसके पोर्ट्स है, शायद चार्जिंग पोर्ट्स। हाँ, ये रहा ऑक्स केबल आप कनेक्ट कर सकते हो, और चार्जिंग के लिए भी इधर जगह है। फिर से एक बार दिखा देता हूँ, अच्छा ग्रिप है इसका भी। ये रहा इधर ऑक्स केबल और उधर चार्जिंग के लिए। इधर कुछ माइक का दिया रहेगा, और नीचे भी स्टैंड्स बनाए हैं। ऊपर है बटन, पावर ऑन ऑफ बटन, वॉल्यूम बटन, सब उधर दिए हैं। इसको भी साइड में रखते हुए हम अब चलते हैं। एक्चुअल मैंने जो 6 मंथ में एक्सपीरियंस किया, इसका क्या ऑडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस रहा, कॉल क्वालिटी कैसा रहा, मैं अभी सारा बताता हूँ। तो आखिरकार इसका बेस तो बहुत सही है, क्योंकि कोई इश्यूज़ तो लगे नहीं अभी तक, बट हाँ ओवर बेस भी नहीं लगता। अभी चलिए साउंड टेस्ट सुन लेते हैं एक बार इसका। ये ब्लूटूथ स्पीकर बहुत अच्छा साउंड सपोर्ट करता है, फुल वॉल्यूम में तो फटता है आवाज़। तो आखिरकार ये ब्लूटूथ स्पीकर को मैंने अंडर 1000 में परचेस किया है फ्लिपकार्ट के थ्रू। तो अकॉर्डिंग टू इस प्राइस पॉइंट इसको जज भी नहीं कर सकते, बहुत अच्छा ही स्पीकर क्वालिटी है इसका, और इसका अच्छा रेंज भी है अप टू 100 मीटर्स के, और ये वर्थ इट स्पीकर है, अच्छा है। तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। चलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना दिल से, बाकी सब संभाल लेगा यूट्यूब के एल्गोरिदम से। आई एम साइनिंग आउट, और मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।